मजीद 45 फलस्तीनी शहीद, ज्यादातर बच्चे और खवातीन शामिल। इसराइल ने हमला करके एक बेकरी भी तबाह कर दी। अब तक इसराइली हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 3500 से ऊपर चली। पूरी दुनिया में इस वक्त गाजा पट्टी पर हुए उस अटैक की बात हो रही है, जिस अटैक की चपेट में गाजा का एक बड़ा अस्पताल आ गया और जिसमें कम से कम 500 लोगों की मौत हो गई। गाजा के एक हॉस्पिटल में अटैक हुआ है जिसमें 500 से लेकर 1000 के करीब लोगों की जानें गई हैं, लेकिन ना तो हमास की तरफ से और ना ही इसराइल की तरफ से इस अटैक की जिम्मेदारी। मजीद इलाकों से जबरी नकल मकानी कराने के लिए नई धमकी सामने आई है। इसराइल की धोखाबाजी और महफूज इलाकों में भी बमबारी के बाइस फलस्तीनी इलाके छोड़ने से बाइडेन ने इसराइल को क्लीन चिट भी दे दी है। बाइडेन ने कह दिया है कि अस्पताल पर हमला इसराइल ने नहीं किया और वो इस युद्ध में इसराइल के साथ डटकर खड़े हैं। रहमान साहब जिन्होंने कल खालिद मिशाल जो कि हमास के लीडर हैं उनको बुला के वहां पे स्पीच करी, मेरी इनसे गुजारिश ये है कि पहले टीटीपी को रोक लें। प्राइम मिनिस्टर सेज दैट people must act against those involved. The civilian casualties concerning is की तरफ से और ना ही इसराइल की तरफ से इस अटैक की जिम्मेदारी कबूल की जा रही है। इंटरनेशनल मीडिया की बात करें या दूसरे कंट्रीज, इस्लामिक कंट्रीज का ये ख्याल है कि इसराइल की तरफ से अटैक किया गया है, जबकि दूसरे कंट्रीज या इंटरनेशनल मीडिया ये कह रही है कि हमास से ही ये अटैक किया गया है। मिस फायर कर पास ही गिर गया हॉस्पिटल के पार्किंग लॉट में। थ्योरी यह है कि जब भी आप एक रॉकेट दागते हैं तो उसमें एक तो एक्सप्लोसिव पेलोड होता है। तो साथियों कल देर रात खबर आई को रोक ले भाईजान, वो आपके जलसों में और आपके घर में घुस घुस के मार रहे हैं, पहले उनको रोक ले। फलस्तीन का तो फासला बहुत दूर है यहाँ से हमास का। हेलो दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पीक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है, इजराइल और हमास में बहुत ही बड़ा युद्ध छिड़ा हुआ है। युद्ध का 13वां दिन है आज और अभी तक बहुत ही ज़्यादा जान और माल का नुकसान हुआ है। बताया जाता है कि इसमें इजराइल से करीब 1400 लोगों की जानें चली गई है, जिसमें से 2500 लोग अभी भी घायल बताए जाते हैं और जो कि अभी भी हॉस्पिटलाइज्ड हैं। और दूसरी तरफ गाज़ा से बताया जाता है कि करीब 3000 लोगों की जानें चली गई है। ये एक ऑफिशियल आंकड़ा है, इससे ज़्यादा और कम भी हो सकता है। इसी बीच एक खबर आ रही है जो कि मंगलवार की खबर है। मंगलवार की शाम को एक बहुत ही बड़ा अटैक हुआ जो कि एक रॉकेट हमला बताया जा रहा है। वो एक गजा के एक बहुत ही बड़े हॉस्पिटल पे किया गया है। हॉस्पिटल का नाम है अल अहली अल अरब। ये हॉस्पिटल ऑलरेडी मरीजों से खचाखच भरा हुआ था, जिसमें छोटे बच्चे, औरतें और बुजुर्ग लोग बहुत ही ज़्यादा तादाद में इसमें एडमिट थे। बताया जाता है कि अभी तक जो दोनों तरफ से वॉर हो रहा है उसमें कुछ घायल जो हुए थे वो भी इस हॉस्पिटल में एडमिट थे और अचानक से ये इतना बड़ा ब्लास्ट हुआ जिसमें कि बहुत सारे लोगों की जान चली गई। अभी तक ऑफिशियल आंकड़े में बताया जा रहा है कि 800 लोगों की जान चली गई और 1500 से ज़्यादा लोग घायल हैं। और हमास और दूसरे अरब देशों ने इसका पूरा ठीकरा इजराइल के ऊपर फोड़ दिया है। तो आइए देखते हैं न्यूज़ में क्या कंट्रोल हो जाएंगी और वो ही हुआ है। बेसिकली कहा यह जा रहा है कि इजराइल ने एक फ़लस्तीन के हॉस्पिटल पे हमला किया है जिसमें गज़ा के अंदर, जिसमें 500 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई है। इजरायली एयर रेड ऑन अल अहली अल अरब हॉस्पिटल है ये। अच्छा, इस पे अगर देखा जाए, इजरायली जो है वो तो मानते नहीं है, वो कहते हैं नहीं हमने नहीं की। अगर आप देखें क्या नाम है उनका, अमेरिकन पोजीशन को देखें, जिसका वो कहा जाता है ना कि उनको अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि सारी की सारी जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो इस वक्त कंडेम कर रही है। अब हुआ यह है कि हमास तो एक मिलिटेंट ग्रुप है ही है, लेकिन क्या अनआर्म्ड सिविलियंस पे हमला करने की इजाजत देनी चाहिए? तो उसके बाद पहली खबर तो यही आती है कि इजराइल की तरफ से गजा के एक अस्पताल पर हमला किया गया है या वहां पर एक बड़ा धमाका हुआ है जिसके नतीजे में 500 लोग मारे गए हैं। और इस खबर के बाद फौरन ही पूरी दुनिया के मुस्लिम कंट्रीज में प्रोटेस्ट स्टार्ट हो जाते हैं, लोग सड़कों पर निकलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन उसके कुछ देर के बाद ये खबर आती है कि ये हमला या ये धमाका इजराइल की तरफ से नहीं हुआ बल्कि ये हमास की तरफ से हुआ है। और उसके बाद आईडीएफ की तरफ से कुछ ऐसी फुटेजेस, इमेजेस और वीडियोस, ऑडियोज भी जारी की गई हैं जिसमें ये बताया गया है कि ये एक
रॉकेट मिसफायर किया गया है हमास की तरफ से, जो कि गलती से इजराइल पर गिरने के बजाय गजा पर ही गिरा है, एक अस्पताल पर। यह है कि गजा के एक हॉस्पिटल में अटैक हुआ है जिसमें 500 से लेकर 1000 के करीब लोगों की जानें गई हैं, लेकिन ना तो हमास की तरफ से और ना ही इसराइल की तरफ से इस अटैक की जिम्मेदारी कबूल की जा रही है। इंटरनेशनल मीडिया की बात करें या दूसरे कंट्रीज, इस्लामिक कंट्रीज का यह ख्याल है कि इसराइल की तरफ से अटैक किया गया है। जब किया गया इस हवाले से अगर फ्रांस देखें तो इसराइल के साथ वो ओपनली खड़े थे जब ये जंग स्टार्ट हुई, लेकिन हॉस्पिटल पे अटैक के मामले पे उन्होंने ये क्लियर कट अपनी जो स्टेटमेंट दी है कि जहां से भी अटैक हुआ है, जिसने भी अटैक किया है बिल्कुल गलत है और इसकी तफ्तीश होनी चाहिए। पाकिस्तान की पब्लिक इसके ऊपर क्या अपना ओपिनियन रखे? जो फिलिस्तीन का इशू है, ये बहुत पुराना इशू है, ठीक है, और इसमें इसराइल का बड़ा नेगेटिव रोल है। हमेशा से उन पर जुल्म होता रहा है। जगह का ये एक बहुत बड़ा इशू है और बहुत पुराना इशू है, ठीक है, लेकिन जो करंट इशू है ये कुछ और इशू है। ये जो यूक्रेन में रूस ने मुदाखलत की और वहां पर अमेरिकन ने सपोर्ट किया यूक्रेन गवर्नमेंट को, ठीक है, उसके सिनेरियो में इन्वॉल्व था साथ इसराइल। अच्छा, तो इसराइल ने इनको बैक किया है यूक्रेनियंस को, ठीक है, ऑन बिहाफ ऑफ अमेरिकन, ठीक है। तो इसका नतीजा वहाँ खराब हो रहा था। ये चीज रशियंस के नोटिस में आई, ठीक है, उन्होंने कहा ये इसराइल को कहीं ना कहीं से मजा चखाना चाहिए, ठीक है, और उन्होंने इस्तेमाल किया है फिलिस्तीन को, जिनके ऊपर ये जुल्म करते रहे हैं। पहले बोलूं तो मुझे अफसोस के साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, जिन्होंने कल खालिद मिशाल जो कि हमास के लीडर हैं, उनको बुला के वहां स्पीच कराई, मेरी इनसे गुजारिश ये है कि पहले टीटीपी को रोक ले भाईजान, वो आपके जलसों में और आपके घर में घुस घुस के मार रहे हैं, पहले उनको रोक ले। फलस्तीन का तो फासला बहुत दूर है यहाँ से हमास का। आपको मैं ये बताना चाहूंगा कि ये जो आपके कंट्री के लोग जो हैं वो खामखा जो लौड़े लपाड़े जो ट्वीट पे जिहाद करने की सिर्फ सलाहियत रखते हैं, उनको मैं बताना चाहूँ 98% दहशतगर्दी आपके कंट्री के अंदर बढ़ चुकी है, 98%। तो उसमें दूसरा मजाक जो है, हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने कहा है कि हम यहाँ से चीजें भेजने के लिए तैयार हैं, हम इमदाद करना चाहते हैं फलस्तीन। यहाँ जो सड़कों पे लोग भूखे मर रहे हैं, बच्चे बेच रहे हैं, उनका क्या करेंगे भैया? चले, लेकिन ये तो फिर इस तरह ही है, मजाक है, आपका पता ही है। एक जो आपका वजीर आजम जेल में है, दूसरा लंदन अपने घर पहुंच चुका है जहां से आया था, तीसरा हवा में चक्कर लगा रहा है, तो फिर आप अंदाजा खुद लगा लें कि आप जिहाद करने की कितनी सलाहियत रखते हैं।